तुम्हारे गुण में है मेरा गान मिदल दुर्बलता ध्यान। तुम्हारी पावंता मेरा अभीमान शक्ति पूजन समान। अकीरे सुन्दरता कल्यानी इन शकल एश्वर्याओं की साधन। नमस्कार आदर्णिय निनायव मंदल प्रधाना चार महोदय शिक्ष्य गण एवं यहां उपस्तित सभी प्रदिभागी मित्रों को मेरा हार देख हार देख अभिनंदन। मैं साक्षिय आदर्ख कक्षग्यारविया की छात्रा टैगोर सेदन की ओर से कवी समेलन के अंतरगज श्रीपुष्य मित्र उपाधाय जी की नारी सम्मान पर रचित कविता सुनो द्रौपती शस्तर उठालो लेकर प्रस्तुत हुई हूँ जिसकी अभिव्यक्ति कुछ इस प्रकार हैं सुनो द्रौपती शस्तर उठालो अब गोविंद ना आएंगे छोडो मेहंदी खड़क सम्हालो खुद ही अपना चीर बचालो द्यूत बिछाए बैठे शकुनी मस तक सब बिक जाएंगे सुनो द्रौपती शस्तर उठालो अब गोविंद ना आएंगे कब तक आस लगाओगी तुम बिके हुए अखबारों से कैसी रक्षा मांग रही हो दूशासन दरबारों से स्वयम जो लज्जा हीन पड़े हैं धेक्या लाज बचाएंगे सुनो द्रौपती शस्तर उठालो अब गोविंद ना आएंगे कर तक केवल अंधा राजा अब गुंगा बहरा भी है होट सीधिये है जनता के कानो उपर पहरा भी है तुम ही कहो यह अशु तुम्हारे किसको क्या समझाएंगे सुनो द्रौपती शस्तर उठालो अब गोविंद ना आएंगे तुम सृष्टा पालन करता तुम हुई शारदा विश्नु प्रिया मान तभी बचपाएंगे सुनो द्रौपती शस्तर उठालो अब गोविंद ना आएंगे सुनो द्रोपती शस्तर उठालो अब गोविंदना आएंगे तुम ही कब तक प्रान तजोगी बनी पद्मनी जो हरकर या कितने ही प्रण बांधोगी खुले हुए इन केशों पर प्रण साधे ये केश तुम्हारे भीम कहां से लाएंगे सुनो द्रोपती शस्तर उठालो अब गोविंदना आएंगे धर्ती बनकर पाले सागर और परवत को गोध लिया जग को अमरित दिया सदाही खुद गरल का भोग किया करो प्रले संधान की वसुधा बंध का तभी खुल पाएंगे सुनो द्रोपती शस्तर उठालो अब गोविंदना आएंगे धन्यवाद